हाय, आई एम कपिल राणा। मेरा बीआरटी इंस्टीट्यूट में फ़र्स्ट डे है और टू बी ऑनेस्ट जब मैं यहाँ पर आया था तो थोड़ा सा कंफ्यूज था कि वेदर शुड आई जॉइन दिस इंस्टीट्यूट और नॉट। बट यहाँ पर जो इंस्ट्रक्टर थे उन्होंने जो फर्स्ट डेमो क्लास पे मेरे को नॉलेज दी, मैं फुल सेटिस्फाइड था कि मेरे को ये कोर्स कर लेना चाहिए। एंड जो इनका स्ट्रक्चर है, मतलब जो कोर्स का स्ट्रक्चर है वो इतना वेल प्रिपेयर्ड है कि कोई भी बेसिक लेवल का इंसान भी इसको सीख सकता है आसानी से एंड इसको आगे परस्यू कर सकता है।